दोस्तों पोर्ट्रोनिक्स ने अपना हाइड्रा 10 जो है मैकेनिकल कीबोर्ड लॉन्च किया है। तो आज हमने ये मंगवाया है, तो देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। वैसे तो कीबोर्ड ही निकलेगा, पर देखते हैं कि इसकी क्वालिटी और ये गेमिंग के हिसाब से कितना सही है। तो इसके अंदर हमें मिलता है हमारा हाइड्रा 10 जो कि पोर्ट्रोनिक्स के साइड से है। USB-C टाइप पोर्ट अगर आपको वायर्ड मोड में जो है यूज़ करना है कीबोर्ड को, और बाकी वारंटी कार्ड वगैरह। तो दोस्तों ये रहा हमारा हाइड्रा 10 कीबोर्ड जो कि पोर्ट्रोनिक्स के साइड से है। और इसकी खास बात ये है कि पर की जो है इसकी RGB बैकलाइट के साथ आती है, जिससे आपको गेमिंग का मज़ा आएगा ही, साथ में आप इसमें टाइपिंग के भी मज़े ले सकते हैं। और ये जो मैंने मॉडल मंगवाया है ब्लू स्विच के साथ है, आप इसके बारे भी सुन सकते हैं। जो इसका बॉक्स है उसमें दिया है कि इसमें आपको जो है टोटल 20 से ज़्यादा लाइटनिंग इफेक्ट मिलते हैं। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं, एक लाइटनिंग इफेक्ट ये रहा, और आप जो है FN+ और ये आपको जो ब्लैक स्लैश की जो की दिख रही है उसके साथ आप जो है लाइटनिंग मोड को चेंज कर सकते हैं। और साथ में जो है मॉडल आया है ये मुझे 2000 रुपये का पड़ा। वैसे इसका प्राइस जो है 2000 से ऊपर 2200-2300 चलता रहता है, पर डिस्काउंट में जो है इसका प्राइस 2000 लगभग मुझे पड़ गया। इससे मिल जाते हैं, कैसे आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ आप जो है वाईफाई के साथ इसका डोंगल भी जो है पीछे साइड दिया रहता है, इसके साथ जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं। और एक आपको वायर्ड मोड में मिलता है जो कि आप Type-C के साथ कनेक्ट करके इसका यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों बात करें इस कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी की, तो इसका जो प्लास्टिक है वो बड़ा हार्ड प्लास्टिक है, यानी इसको जो है अच्छा प्लास्टिक कह सकते हैं। और इसकी कीज़ भी जो है बड़ी सही है। और इसका जो आप अलाइनमेंट देख सकते हैं वो थोड़ा उभरा हुआ है। इसको कह सकते हैं कि जो गेम वगैरह लोग करते हैं उसके लिए एक तरह से बनाया गया है। पीछे जो आपको है इसमें रबर ग्रिप दिख जाएंगी, जिससे आप अगर इसको टेबल पर रखेंगे तो ये अच्छे से कहीं खिसकेगा नहीं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये जो कीबोर्ड है वो ब्लू स्विच के साथ आया है। तो ब्लू स्विच जो है बेसिकली जो है इनका साउंड जो है आपको ज़्यादा एक तरह से हाई पिच में होता है, और ये टाइपिंग के लिए जिसको कीबोर्ड का साउंड बड़ा पसंद है उसके लिए बहुत अच्छी चॉइस होती है। तो मेरा जो मॉडल ब्लू स्विच के साथ आया है, तो आप इसका साउंड एक बार सुन लीजिए। और जैसा कि इस कीबोर्ड में पर की RGB है, तो इसमें कई सारे आपको जो है 20+ RGB के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो बारी बारी से चलिए देखते हैं इसके RGB के इफेक्ट्स। और इनका जो लाइटनिंग इफेक्ट है बहुत सही है। आप जैसे कि देख सकते हैं कीज़ के थ्रू भी जो है आपको लाइट बड़ी अच्छे से दिखती है। तो अगर आप रात में अंधेरे में टाइपिंग करना चाहते हैं तो बहुत स्मूथली आप टाइपिंग कर सकते हैं। जो एम्बोसमेंट किया गया है कीज़ का वो डबल इंजेक्शन थ्रू करा गया है, यानी कि इनकी जो मार्किंग वो तो हटेगी नहीं, और साथ ही साथ आपको जो कीज़ पे जो मार्किंग की गई है लेटर्स की वो बड़ी साफ दिखती है। तो ये जो है पोर्ट्रोनिक्स की साइड से बड़ा अच्छा बजट गेमिंग कीबोर्ड मुझे लगा। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूँ इस कीबोर्ड के बारे में, तो अगर आपको ये 2000 के अंदर मिल जाता है, वैसे तो इसका प्राइस जो है 2200, 2300, 2400 चलता रहता है, पर डिस्काउंट में या सेल चलती है तो आपको ये आराम से 2000, 1700 के अंदर मिल जाएगा डिस्काउंट के साथ। तो आप इसके साथ जा सकते हैं। साथ ही साथ इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे बड़ी तगड़ी लगी। खैर इसी रेंज में जो है एक एंड esports का भी आता है MK1000, वो आपको 1600 करीब का पड़ेगा, पर उसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं जितनी पोर्ट्रोनिक्स ने अपने हाइड्रा 10 में दी है, और इसका कलर बहुत प्रीमियम है। तो दोस्तों ये जो कीबोर्ड है वैसे तो हॉट स्वैपेबल नहीं है, यानी कि आप इसकी कीज़ जो है कोई ख़राब होती है तो आप इसे निकाल के चेंज नहीं कर सकते, यानी कि सोल्डर्स की आती है, इनकी आप अलग से चेंज नहीं कर सकते।
पर फिर भी इसमें 1 साल की गारंटी आपको दी जाती है, तो आप इसको जो है अगर कुछ ख़राबी होती है तो कंपनी रिप्लेस कर देगी। पर फिर भी अगर आपको चेंज करना हो तो आप सोल्डरिंग आयरन की मदद से, और ब्लू कीज़ आपको जो है ब्लू मैकेनिकल कीज़ आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी, जिसकी कॉस्मिक बाइट के साइट पे आप उसको ख़रीद सकते हैं। तो आप उसको फिर सोल्डर करके आराम से लगा सकते हैं। तो अगर आपका बजट 2000 के अंदर का है तो आप इसे सेल में बड़े आराम से ख़रीद सकते हो। और मानिएगा दोस्तों, इसकी बिल्ड क्वालिटी आपको भी बड़ी पसंद आएगी। और ये एज अ लो बजट गेमर के लिए, आपका बजट कम है तो आपके लिए कीबोर्ड बहुत सही बैठता है। साथ ही साथ इसका जो वाइट कलर है बहुत ही तगड़ा प्रीमियम आपको फील देगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आई होप आपको आज की अनबॉक्सिंग पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।